लगले एगो और चुनाव आवे वाला है, पंचायत के चुनाव। लेकिन हमने की आदत का है कि अगर अगल बगल में गोतियों में लड़ाई हो तो 4 साल कुछ याद नहीं थे, लेकिन चुनाव के टाइम में जरूर याद आ जी। तो अच्छा, अब हमने आवाज भी बुलंद किया है वहां। हम चाहते हैं कि गया स्टेशन से मेट्रो लाइन हमारा पंचानपुर तक के भी पहुंचे, पंचानपुर तक के पहुंचे। अधिकारी के महान मतदाता मालिक, दिघौरा के महान मतदाता मालिक को मैं नमन करता हूं, प्रणाम करता हूं। आपने हमें 2015 में विधायक बनाया। अगर आप हमें उस समय विधायक नहीं बनाए होते तो अभय कुशवाहा आपके बीच का भाई बेटा आज लोकसभा में औरंगाबाद से नहीं पहुंचता। ये आप चाकन की तरफ जाना रहता था तो हम लोग को